जमहाई यानी कि यौनिंग, ये अल्लाह को बहुत नापसंदीदा चीज है। पहले मुझे भी नहीं पता था, लेकिन जब से मैंने एक हदीस सुनी तब मुझे पता लगा ये अल्लाह को बिल्कुल पसंद नहीं है। जमहाई शैतान की तरफ से आती है, तो जब भी कोई इंसान जमहाई लेता है, यौनिंग करता है, तो शैतान उसको देखकर हंसता है। तो हमारे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि जब भी तुम्हें कोई जमहाई आए तो उसे रोको, अपने हाथ से उसको रोकने की पुरजोर कोशिश करो। अब आपको एक हदीस पता चल चुकी है, तो अब आपका फर्ज है कि इस हदीस को हर एक दोस्त को शेयर करे, जिससे कि वो इस काम से बच सके जिसको हमारे नबी अलैहिस्सलाम ने मना फरमाया है। और हाँ, इसमें आपको शैतान रोकने की कोशिश जरूर करेगा, लेकिन आपको रुकना नहीं है। आपको इस वीडियो को हर एक को शेयर करना है, जिससे कि हर एक इंसान इस अमल से बच सके।